देखता नहीं तभी काट देता हूँ। बगैर देखे काट रहे हैं। देखते नहीं है, हाथ कटा नहीं कभी? नहीं कटेगा। Awesome. Oh my wow. धनिया, हरी मिर्च, इमली का पानी, लाल मिर्च, नमक, ये सबसे मशहूर बंदा है ये। भोले है, भोले भंडारी। भोले, इसका नाम भोले है। ये देख शंभू शंकर। भोलेनाथ है, भोलेनाथ। पूरा बार उधर है। चल गए यार, कौन कौन चल बा। मैं बारे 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 ना बा। देखिए इनकी खासियत ये है कि बगैर देख के काट रही है। हम तो देख 27 साल का अनुभव इनका। अच्छा, बगैर देख के काटते हो। हरी मिर्ची मैकेनिकल है पूरा, स्पीड भी बहुत है इनकी। हाँ, ये भोले की कृपा है। भोले और नाम भी भोले, नाम भी भोले। भगवान ने बहुत दिया है। तू भी बना ले। दादा के बनाए बच्चे मन अलग रहा जिंदाराम की कृपा है। एक जिंदाराम की कृपा है, जिंदाराम की। अभी हाँ इधर बैठ जाओ, खाना है था। आराम से, आराम से। हाँ ऐसे। ये प्रेम का मामला है, प्रेम का। ₹20 में इतना सब कुछ डाल दे रहे हैं।